अस्सलाम वालेकुम भाभी। मैं देखो पास के बोंडे डाली हूँ, तो मैं भी ऐसा सब जन ट्राई करना समझ रखी। देखो ना, ऐसा लंबे प्याजान दो काट लो, बारीक बारीक काट ले को। उसमें कप चना काटा, आधा कप वो चावल काटा, आधा स्पून मिर्ची बुकनी, साल्ट, सोडा डाल कर, जरा जीरा 2 टेबल स्पून डाल कर, रत्ती हल्दी बुकनी डाल कर, रत्ती काली मिर्ची बुकनी डाल को, जरा आउटा तेल है नहीं वो डालो। ये जिसमें मज़ा कर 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 को कते क्रंची आते। फिर है ना कैबेजी है नहीं वो जरा बारीक काट को, एक कैरेट तोड़ लेकर रख लो, कोथिमीर पुदीना बारीक काट को अच्छा डाल को मिला लेना। थोड़ा थोड़ा पानी डाल के मिला ले को, जरा आउटा सब तेल में है नहीं बोंडे डाल लेना। और ताज ताज मटर